अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम तारिक ज़ियाद है। मैं एक्को कटिंग टूल्स का पाकिस्तान का मैनेजर हूँ। हमारी कंपनी यूरोप की सबसे बड़ी इंडेक्सिबल टूल प्रोड्यूसर है। हम जो टूल प्रोड्यूस करते हैं वो CNC कटिंग टूल्स, उसको CNC कटिंग टूल्स बोलते हैं, और CNC मशीन में वो हम यूज़ करते हैं। प्रोडक्ट्स का जो तारुफ है वो ऐसा है कि जो भी हमारे टूल्स हैं, हम हैवी मेटल इंडस्ट्री के लिए काम करते हैं, उनके लिए टूल्स प्रोड्यूस करते हैं। जैसे कि एरोस्पेस इंडस्ट्री है, ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री है, ऑयल एंड गैस इंडस्ट्री है, उसमें जो भी हैवी मेटल वर्किंग का जो काम होता है उसके लिए जो टूल्स यूज़ होते हैं वो हमारे टूल्स हैं। हम पूरी दुनिया में 90 कंट्रीज़ में हम मौजूद हैं और हम एक्सपोर्ट कर रहे हैं, और यूरोप के सबसे बड़े इंडेक्सिबल प्रोड्यूसर्स हैं हम। और पाकिस्तान में हमारे भी एक्सपो की वजह से जो इस साल हम पहली दफ़ा आए हैं, तो काफ़ी हमें कनेक्शंस मिले हैं, काफ़ी कंपनीज़ आई हैं, गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशंस आई हैं, प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशंस आई हैं, और उनके साथ हमारा बहुत अच्छा रिस्पांस रहा है। थैंक यू।